अस्सलामुअलैकुम, मोबाइल टेक में खुश आमदीद। आज हम जिस मोबाइल को खोलने जा रहे हैं वो है नोकिया 6, जो नोकिया का नया मॉडल है। इसका डिस्प्ले भी जो है वो पेपर डिस्प्ले रहता है, यानी ऊपर से कांच है और नीचे बिल्कुल इसके पेपर रहते हैं। तो इसको खोलने के लिए आपको चाहिए एक कार्ड, प्लेइंग कार्ड जो होते हैं। उसके बाद आप अपने हीट गन को बिल्कुल नॉर्मल हीट पर रख के ऊपर से डिस्प्ले के ऊपर से इसको हल्का हल्का गर्म करना है, ताकि नीचे जो चिपका ग्लू है वो नरम हो जाए। हीट गन को ऊपर एक जगह पर रोकना नहीं है, इसको उसके ऊपर हिलाते रहना है। इससे ये होगा कि डिस्प्ले जो है वो हर तरह से थोड़ा गर्म हो जाएगा। नीचे वाला ग्लू नरम होने के बाद आप डिस्प्ले को आराम से निकाल सकते हैं। आप देख रहे हैं कि हीट गन को किस तरह से चलाया जा रहा है। तो आपने बिल्कुल इसी तरह से हीट गन डिस्प्ले के ऊपर चलानी है। कोई भी ओपनर लेके डिस्प्ले को थोड़ा सा एक साइड से ऊपर उठा लें और उसके बाद कार्ड को डिस्प्ले के बिल्कुल नीचे डालें। इधर साइडों पर ग्लू लगा रहता है, पहले आपको उसको काटना है, कार्ड की मदद से उसको हटाना है। तो उसके बाद आप डिस्प्ले को बिल्कुल आराम से डिस्प्ले के नीचे डाल सकते हैं पेपर पे। आप लोग देख सकते हैं कि नीचे वाइट कलर का डिस्प्ले का जो नीचे का फ्रेम है वो नज़र आ रहा है। तो आपको उस फ्रेम के नीचे बिल्कुल नीचे इस कार्ड को डालना है। अगर उसके ऊपर डालेंगे तो वो डिस्प्ले के अंदर चला जाएगा और आपका डिस्प्ले ख़राब हो सकता है। ठीक है, ये बिल्कुल नीचे आप देख सकते हैं कि वाइट कलर का एक डिस्प्ले का फ्रेम नज़र आ रहा है। उस फ्रेम के नीचे से आपको कार्ड को डाल के डिस्प्ले को आराम से खोलना है। नीचे वाली साइड पर बाईं तरफ डिस्प्ले की केबल रहती है, तो उसका भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि उसे आप काट ना दें। इस तरह से डिस्प्ले को थोड़ा ऊपर उठा लेना है, ताकि आप जो डिस्प्ले के ऊपर जो जैक लगा है उसके ऊपर स्क्रू है उसको खोलकर डिस्प्ले के केबल को आप जो है बोर्ड से अलग कर सकें। आप देख रहे हैं नीचे से भी चिपका हुआ है, तो आप नॉर्मल हीट देकर उसको वहाँ से नरम करके उठा सकते हैं। डिस्प्ले खोलते टाइम ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है, वरना आपका डिस्प्ले ख़राब हो सकता है। जैसे देख सकते हैं कि केबल के ऊपर एक जैक है, स्पॉट है, उसको स्क्रू के साथ लॉक किया होगा। तो स्क्रू खोलकर आपने डिस्प्ले के केबल को आराम से निकाल लेना है। नीचे वाली साइड पर इसकी जो फंक्शन की है उसकी केबल रहती है, उसका भी आपको ध्यान रखना है कि आप उस साइड पे कार्ड आपका जो है ना जाए, वरना वो जो केबल है वो कट सकती है। इसके स्क्रू को आप लोग एक एक करके खोल सकते हैं।
स्क्रू को खोलने के बाद जो फंक्शन की जो केबल है उसको बोर्ड से अलग करना है बिल्कुल आराम से। काफ़ी वो चिपकी रहती है नीचे की तरफ, तो उसको आपको बिल्कुल आराम से निकालना है। आप लोग देख सकते हैं कि बिल्कुल आराम से उसको अलग कर लिया है। और उसके बाद आप उसको उठा के बाहर निकाल के साइड पर रख दें। इस केबल को निकालने का मकसद ये है कि इसके नीचे भी 2 स्क्रू रहते हैं, जिसको खोलने के बाद आप जो है बोर्ड को बाहर आसानी से निकाल सकते हैं। स्क्रू खोलने के बाद ये जो मिडल का हिस्सा है, इस हिस्से पर बैटरी चिपकी रहती है। इसको ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आराम से बाहर आ गया है और इसके बिल्कुल नीचे जो है बोर्ड मौजूद है। इसको आराम से आप बाहर निकाल लिया आपने। उसके बाद आप बोर्ड को भी इजीली तकरीबन 3 से 4 स्क्रू लगे हैं, वो खोलकर आप बोर्ड को इजीली बाहर निकाल सकते हैं। ये इसकी बैटरी है, ये ऊपर रिसीवर लगा हुआ है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें और बेल आइकन दबा दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।